नमस्ते दोस्तों, बनरासी मंकी पहुंच गया है स्टेशन और सफार शुरू होने वाला है। अरे भाई, दिल्ली तो फुल भीड़ भड़क वाला है। बनारस के घाट याद आ गए, लेकिन यहाँ तो ऑटो वाले भी सेलिब्रिटी जैसे घूमते हैं। यार रेड, अरे भैया ये तो गूगल भी नहीं बता पा रहा। मेट्रो तो मजेदार है पर दिमाग घुमा देती है। दोस्तों, सुबह के 3 बजे घूम रहे हैं चौर बाजार में, चश्मा 50 का, स्वैग प्राइसलेस। अब देखते हैं क्या जुगाड़ मिलता है। Good morning, everyone. Today we are exploring the magnificent Qutub Minar.